हाय फ्रेंड, वेलकम बैक टू योर चैनल टेक्नोफाइल फिरदौस। तो जैसे आप देख सकते हैं ये नाम इन्फोसिस, तो ये है कोलकाता में इन्फोसिस का डेडिकेटेड, आप कह सकते हैं इसका ब्रांच या फिर इसका ऑफिस। चलिए मैं दिखला रहा हूँ कि आज इसका लाइव 2024 के में के जनवरी के एंड में इसके क्या हालत है। तो आप देख सकते हैं ये है पार्किंग, यहाँ से गाड़ी आएगी और जाएगी। ये अदर एंड है, इसके आगे हाथीशाला है और ये दूसरा ये गेट। चलिए मैं सारा दिखाता हूँ और अब कंस्ट्रक्शन का भी दिखाता हूँ किस तरह कंस्ट्रक्शन हो करके है। अभी देखिए यहाँ पे ब्यूटिफिकेशन का काम चल रहा है, तो अभी मान लें कि मार्च से पहले ये स्टार्ट नहीं होने वाला, मार्च के बाद ही स्टार्ट होगा। क्योंकि ये देखिए अभी ब्यूटिफिकेशन और ये सारे का लाइटिंग ये सब इसमें दिया जा रहा है। ये जनरली 2-3 महीना तो लगेगा ही, मगर इंटरनल देखिए लाइट फाइट भी सारा सेटअप हो गया, ऊपर भी बहुत सारे आदमी हैं। अब जहाँ देखेंगे यहाँ पर आदमी लोग काम कर रहे हैं, कोई गाछ लगा रहे हैं, देखिए कोई गाछ लगा रहे हैं, कोई बाउंड्री को सेट कर रहे हैं। और इन्फोसिस में एक और चीज़ बड़ा बढ़िया दिया है कि ये बंगला में दिया है, तो मैं ये ब्लॉग हम एक ब्लॉग बंगलाते ही करब यकम एक जिनिस। अपनी देखते पारें कि इन्फोसिस এটা একটা আপনি বলতে পারেন কি এটা জয় মোমেন্ট কি ফাইনালি কলকাতাতে ইনফোসিস হ্যাঁ এসে গেছে, মানে ফাইনালি এটা অ্যাকমপ্লিশ হয়ে গেছে আর দারুণ। মিন দ্য অফিস হ্যাজ বিন গুড, এটা আপনি বলতে পারেন। এটা ফার্স্ট ফেজ, এখানে 2-3 থাউজেন্ড এমপ্লয়ি এখন এখানে সিটিং অ্যারেঞ্জমেন্ট আসবে থাকবে। তো আমি আর অন্যদিক থেকে চেষ্টা করছি। তো এই যে এইরকম যে আপনি দেখছেন এই যে সামনে রোডটা, এই আগে আগে যেটা আছে সেটা হলো হাতিশাড়া মোড়। ওকে, সো এই এই নেক্সট মান্থ যখন আপনি আসবেন এটা পুরোপুরি চেঞ্জ হয়ে যাবে। মিন 2-3 মাস আগে এটা এরকমও ছিল না, পুরোপুরি গাছ পুরোপুরি কাজ ছিল এইরকম। দেখো অনেক অনেক স্পিডে এটা কাজ চলছে, যে জায়গায় দেখবেন এই দেখুন এটাতে তো পুরোপুরি সেট আপ করা হয়ে গেছে। মিন অলমোস্ট অল দ্য সেট আপস হ্যাজ বিন ডান। এই দেখি ইয়ে বাউন্ডারি মে ভি দেখি কালার উলার যো ভি কাম করনা হ্যাঁ সারা হো রা হ্যাঁ। দেখি বিল্ডিং ম্যাগনিফিসেন্ট, মিন আচ্ছা লাগ রা হ্যাঁ। মে আগে ভি যাওঙ্গা আরটিসি ইনফোটেক আর ওয়েপ্রো কা ভি আপকো মে জরুর বানাউঙ্গা। আর ইয়ে দেখি হাউ ইট লুক লাইক, মিন এটা অনেক দারুণ হয়েছে। মিন অনেক আমি জানি এটা অনেক লেট হয়েছে, যখন আমি পড়াশোনা করতাম সে সময় এটা বলা হতো কি ইনফোসিস কলকাতায় এসে যাবে। মিন আমি পাস আউট করার পর ইনফোসিসে কাজ করব, বাট এটা দেখো কীরকম পুরোপুরি আপনি দেখতেই পারছেন কি ইন্টারনাল লাইটিং ফাইটিং সব কিন্তু ওইরকম জিনিসটা অলমোস্ট তৈরি হয়ে গেছে। তো আই হোপ এই ভিডিও যে আমি বাংলাতে করেছি এটা আপনাকে ভালো লাগবে। আর এইটা হলে এই পুরোপুরি জায়গা তা পুরোপুরি চেঞ্জ হয়ে যাবে, আপনি দেখতে পারেন। সব রকমে পাথ ইনস্টলেশন চলছে আর এইরকম জায়গা এইরকম কাজকর্ম চলছে। আই হোপ এই ভিডিও আপনাকে ভালো লাগলো, যদি ভালো লেগেছে আপনি জরুর এটাকে শেয়ার করুন, লাইক করুন, সাবস্ক্রাইব করুন। সো থ্যাংক ইউ অ্যান্ড বাই বাই ফর নাও ফর দিস বিউটিফুল ক্যাম্পাস অফ ইনফোসিস কলকাতা। এই সাইনবোর্ডটা দেখতে পারেন, এটা অনেক অনেক ভালো আর এটা ভালোই ক্যাম্পাস। মিন 50 একর এরিয়া আছে এটা, আমি বলতে পারি এটা 5-10 একরে 5-6 একরে এখন কাজটা হয়েছে। ও পুরো গোল করে ক্যাম্পাস আছে, যখন এটা পুরোপুরি তৈরি হয়ে যাবে অলমোস্ট 25,000 এমপ্লয়ি এখানে কাজ করবে। এখন ভালো জিনিস ভালো হয়েছে। আর আমি বাংলা কীরকম আমি বাংলাতে ব্লগ করেছি আপনিও জানুন, আপনিও কমেন্ট করুন এই এই ব্লগে কীরকম হয়েছে। আমি নেক্সট ব্লগ হিন্দিতে করব, আই উইল ডু নেক্সট ব্লগ ইন হিন্দি, সেটা ওই পার থেকে করব যেখান থেকে আমি আর এটা কীরকম আছে এটা আপনাকে শো করবো। বাট রাইট নাও দিস ইজ দ্য সিচুয়েশন, এমনি আছে এমনি কাজ চলছে চারোদিকে এটাকে সাফ সাফাই পাথ সেট আপ
দেখছেন যে দিকে আপনি দেখবেন সেদিকে কাজ হচ্ছে, তো প্রবলি মার্চ না হলে এপ্রিল থেকে এটা স্টার্ট হয়ে যাবে, অ্যাট দ্য এন্ড অফ মার্চ অ্যান্ড এপ্রিল দিস উইল গেট স্টার্টেড। ওকে, তো দ্যাটস ইট। আপ কোনো অন্য জিনিস যদি আপনাকে এটা ভিডিও ভালো লেগেছে তো জরুর কমেন্ট করুন, লাইক করুন, শেয়ার করুন, অ্যান্ড আমার চ্যানেল যদি আপনি সাবস্ক্রাইব না করলে থাকেন তো প্লিজ সাবস্ক্রাইব মাই চ্যানেল। থ্যাংক ইউ, বাই বাই। হাই দোস্ত, ওয়েলকাম ব্যাক টু ইয়র চ্যানেল টেকনোফাইল ফিরদৌস। তো এই ভিডিও দেখ করকে আপ সমঝ গে হোঙ্গে মে কাহাঁ পে আয়া হুয়া হুঁ। মে আয়া হুয়া হুঁ কলকাতাকে ইনফোসিস ক্যাম্পাস মে, আর মে আপকো লাইভ দিখাউঙ্গা কি লাইভ ইয়াহাঁ পে ক্যা হালত হ্যায়। তো দেখিয়ে ইয়ে সব তরহ কা ইয়াহাঁ কাম চল রহা হ্যায়, চারো ওর দেখেঙ্গে। তো ইনফোসিস কে ক্যাম্পাস কে অন্দর অভি লাইট ইনস্টলেশন চল রহা হ্যায় আর বিউটিফিকেশন চল রহা, ও ভি বড়ে জোরো শোরো সে। তো আপ লোগো কে অন্দর এক ইয়ে হোগা, জিজ্ঞাসা হোগা কি ইনফোসিস কা ক্যাম্পাস কব সে শুরু হোগা। তো ইসে আপ দেখ কর এক এক মে অন্দাজা আপকো মে বাতা সকতা হুঁ, জো কি অলমোস্ট শোর শট হ্যায় কি ইস সাল কে ইয়ার এন্ডিং মে, বুক এন্ডিং কে বাদ সে নেক্সট ইয়ার কে স্টার্টিং সে শুরু হো জায়েগা। বুক এন্ডিং মানে কি ইস সাল 31 মার্চ কে বাদ সে নেক্সট ইয়ার অ্যাপ্রিল সে ফার্স্ট উইক অফ অ্যাপ্রিল সে ইয়ে কবি ভি শুরু হো সকতা হ্যায়। क्योंकि अंदर आप देख सकते हैं कि अंदर सारा ब्यूटिफिकेशन का काम हो गया है। ये पाथ जो भी है ये इसमें देखिए सारे जगह मिट्टी डाल दिया गया है, यहाँ पे रोड का भी काम चल रहा है, आगे भी पूरे काम चल रहा था। मैंने पिछला ब्लॉक में आप आगे का भी पोर्शन देख सकते हो, एक्चुअली वो बैक पोर्शन होगा, फ्रंट पोर्शन ये है। तो चलिए मैं आगे से दिखाता हूँ कि किस तरह का कैंपस है। और ये पूरा कैंपस आप लोगों को जैसा पता है कि 500 एकड़ में फैला हुआ है, और यहाँ पर तीन बड़ी कंपनी होगी, ये इन्फोसिस उस जगह व्यापरो और ये है आपका आईटीसी का ग्लोबल हेड। ग्लोबल हेड माने कि ये आईटीसी का सारा हेड वहाँ वहाँ पर भी जाके मैं वीडियोस बनाऊँगा। तो फिलहाल ये देखिए ये है इन्फोसिस का कोलकाता कैंपस का वीडियो, लाइव वीडियो आज का इस जनवरी के एंड में ये हालत है। और अगर आप सोचेंगे कि कितना दिन लगेगा ये सारा काम ख़त्म होने में, तो मैंने न्यूटन में बड़ा ही स्पीड वर्क देखा है कि बहुत ही स्पीड से काम हो जाता है। अभी देखिए ये सब इंस्टॉलेशन चल रहा है, सारा चीज़ को कम्प्लीशंस पे लेके जाया जा रहा है। ये सब मैदान जो इस तरह का देख रहे हैं ये बनने के बाद सारा ब्यूटिफिकेशन हो जाएगा। और देखिए ये कुछ इस तरह का दिखता है। तो चलिए मैं आगे से दिखाने की कोशिश करता हूँ कि और किस तरह से दिख रहा है। तो ये देखिए ये इन्फोसिस का कैंपस कुछ इस तरह का लग रहा है। वो उस साइड से वो हाथीशाला मोड़ है, हाथीशाला 7 लेन, इस रोड को 7 लेन बनाया गया है। और मैं कह सकता हूँ कि मार्च के एंड में किसी भी दिन, तो अभी भी आप लोगों को लगता हो कि इन्फोसिस का कैंपस कलकत्ता में कब से ये स्टार्ट हो जाएगा, तो अब ये 2 से 3 महीना मैक्सिमम 2 से 3 महीने में आपको कोलकाता का इस कैंपस में काम स्टार्ट हो जाएगा। मैं 2-3 महीना अभी भी क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी भी छोटा मोटा काम चल रहा है। छोटा मोटा काम जैसे कि कंस्ट्रक्शन तो हो गया, पर अब ऊपर हर जगह आप आदमी देख सकते हैं कि हर जगह आदमी लोग चेक कर रहे हैं, सारा चीज़ इंस्टॉलेशन कर रहे हैं। इंस्टॉलेशन जैसे इस तरह का लाइट्स, LED लाइट्स आप देख सकते हैं चारों कोने में, ये इस तरह का LED लाइट्स लग रहा है। ये रोड को देखिए, प्लेन तो कर दिया गया है, पाथमैन दे दिया गया है ये अंदर जाने के लिए। ये साइड से गेट है, एक गेट आपका उस साइड पड़ेगा और एक गेट आपका मेन गेट आपका हाथीशाला मोड़, ये जो रोड है मेन रोड है 6 लेन रोड के उस साइड पड़ेगा। तो ये है करंट, आप कह सकते हैं
इन्फोसिस का कंडीशन कि किस तरह का है करेंटली इन्फोसिस। तो कलकत्ता में इसके साथ एक बड़ा ही हम लोगों के साथ एक स्टोरी है, जब हम लोग बीटेक कर रहे थे 2008 में, तो सोचा था कि इन्फोसिस आप कलकत्ता में आ जाएगा, कलकत्ता में अब आ जाएगा। देन सोचते 10 साल लग गया, लेकिन फाइनली ये जो कलंक था कि हाँ इन्फोसिस या इस तरह की बड़ी एमएनसीज कलकत्ते में नहीं आएगा, फाइनली ये सब कलंक दूर हो रहा है। यहाँ आकर के थोड़ा अच्छा लग रहा है कि चलिए फाइनली कुछ बढ़िया हो रहा है कोलकाता के लिए। एक और कुछ कलंक जो था, कुछ जो प्रॉब्लम जो था, बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी इस तरह की कि कोई बड़ी सी कंपनी नहीं थी। बड़ी सी कंपनी कहने का मतलब है कि इंडिया की ही जो एमएनसीज है, जो सॉफ्टवेयर कंपनी है, वो यहाँ पे नहीं थी। पर अब इन्फोसिस का भी चल रहा है, मीन मनिका सेंट्रा में उसका एक ब्रांच है जिसमें ये काम तो कर रहे हैं भाई। तो अभी यहाँ पे बस सर्विस कम है, लेकिन जब से ही ये कैंपस स्टार्ट हो जाएगा, एक्चुअली ये और ये ITC, तो भी कलंक क्यों बोल रहा था, क्योंकि देखिए ITC कोलकाता की कंपनी होने के बावजूद भी ये इसका जब मेन जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट सेंटर था वो बैंगलोर था, पर अब वो नहीं रहेगा। अब जो है ये जो ITC का बिल्डिंग देख रहे हैं, मैं इसे भी जाके एक वीडियो बनाऊंगा, दिस विल बी द इंटरनेशनल हब। यस, इंटरनेशनली जो हेड ऑफिस, इंडिया हेड ऑफिस भी छोड़ के जो पूरा इंटरनेशनल हेड ऑफिस होता है वो ITC का ये बिल्डिंग बनेगा। तो बैंगलोर में जो 30-40 हज़ार एम्प्लॉय है और कोलकाता में 10 है, वो डिफरेंस आपको कुछ दिन में कम हो जाएगा। या तो फिर ITC का जो भी डिसीजन मेकिंग होगा वो अब कोलकाता से होगा इंस्टेड ऑफ बैंगलोर, तो वो मैं वहाँ जाके तब बताऊँगा। तो इसके साथ मेरी जो स्टोरी है कि हम लोग जो कॉलेज में पढ़ा करते थे, तो एक कहावत कहा करते थे कि अरे अब पास आउट होंगे, अब जा करके इन्फोसिस खुल जाएगा। मैंने जब नए नए गए थे तो सोचते थे कि अभी बात हो रहा है कि इन्फोसिस आएगा, तो हम लोग पास आउट होते होते शायद इन्फोसिस अपना ऑफिस खोल देगा। पर कुछ ऐसा पॉलिटिकली या कुछ ऐसा इशू हुआ जो इसे सेस चाहिए था, स्टेट गवर्नमेंट ने SEZ नहीं दिया, जिसके कारण इन्होंने पूरा डिले किया। बट अब सिचुएशन बेहतर हुआ और जो हुआ ठीक है। अभी यंग जनरेशन के लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी खुल रहा है कि इंडिया की सबसे बड़ी में से दूसरे नंबर की MNCs जो है वो अब कोलकाता में भी है। इसका खुद का अपना डेडिकेटेड ऑफिस है जो कि पूरा पूरी 50 एकड़ का है, काफ़ी बड़ा है। यहाँ से पूरा पीछे जा कर के और वहाँ आगे से भी पीछे जा कर के मिलेगा। ये फर्स्ट फेज है जिसमें 2-3 हज़ार एम्प्लॉइज़ एम्प्लॉयमेंट देंगे, फिर धीरे धीरे वो पीछे पीछे अपना कंस्ट्रक्शन बढ़ाते जाएंगे और धीरे धीरे ये 50 एकड़ जब बन जाएगा तो 20 से 20 हज़ार तक एम्प्लॉई यहाँ पे रहेंगे, जो कि बहुत बड़ी बात है। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे शेयर करें। और ये सारा देख करके आपको कैसा लगता है कि हाँ भाई कब तक ये बन पाएगा, ये कितने दिन इसे लगेगा? मेरे हिसाब से इसे तो 2 महीना मिनिमम लगेगा जी। या कोई और जगह होता तो मैं बोलता कि नहीं बहुत टाइम लगेगा, पर ये न्यूटाउन है और न्यूटाउन में देवाशीष सर बहुत अच्छा काम करते हैं कि यहाँ पर कुछ इस तरह का जब कोई वर्क होता है तो ह्यूज स्केल वर्क होता है और वो जल्द से जल्द ख़त्म हो जाता है। तो मैं कह सकता हूँ मार्च के एंड के बाद किसी भी दिन इसका ये ओपनिंग हो जाएगा। आप लोगों को लगता होगा कब होगा, पर ये फरवरी मार्च में नहीं होगा, 2 महीना तो नहीं होगा, क्योंकि 2 महीने में ये सारा बाहर का काम और जो माइनर काम होता है वो सब होगा। अंदर लाइटिंग देख करके समझ सकते हैं, देखिए मैं इसे जूम करके दिखाता हूँ और आप देख सकते हैं कि जितने भी फ्लोर्स है सब में लाइटिंग वाइटिंग सब चीज़ पड़ गया है। देख सकते हैं कि लाइट जल रही है अंदर, तो लाइटिंग वाइटिंग सारा हो गया है। तो इंटरनल काम तो हो गया है, पर ये एक्सटर्नल काम अब बाउंड्री में भी देख सकते हैं, बाउंड्री वॉल भी पूरी हो गई है, बाउंड्री कलर्स भी हो गई है और अभी जो है वो पाइप, ये जो ड्रेनेज सिस्टम का काम चल रहा है ड्रेनेज सिस्टम के बाद, और ये रोड भी मैं कह सकता हूँ कि 10 दिन, अगर 10 दिन सही से काम होगा तो 10 दिन में ये रोड्स सारी बन जाएंगी, क्योंकि मैं न्यूटन का पता है कि किस स्केल में काम होता है। तो 10 दिन या 15 दिन में ये रोड्स बन जाएंगी और 1-1.5 महीना लगेगा ये प्लांटेशन कराने में, 1 महीने तो 1.5 से 2 महीने का काम है। एंड देन जब इन्फोसिस की ऑथोरिटी चाहे तब वो इन्फोसिस को स्टार्ट कर सकते। तो ये था वीडियो इन्फोसिस का, तो होप आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियोज़ को लाइक करें, इसे ज़रूर शेयर करें अपने फेलो कोलकाता पीपल्स के साथ, और इसे अगर आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। थैंक यू एंड बाय। हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू योर चैनल टेक्नोफाइल फिरदौस। और ये पिक्चर देख के आप समझ गए होंगे कि ये कोलकाता का इन्फोसिस का कैंपस है
तो इसका मैंने एक वीडियो डेडिकेटली बना चुका हूँ। तो अब मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ इस ITC इन्फोटेक के बारे में। तो इन्फोसिस का अगर आपको वीडियो देखना है तो मेरे इसमें आई लिंक पे क्लिक करें, आपको इन्फोसिस का वीडियो दिख जाएगा। और ये है देखिए ITC इन्फोटेक का ग्लोबल हेड ऑफिस। तो मैं आपको इसको सामने से जाके दिखाता हूँ कि कैसा है, कंस्ट्रक्शन कहाँ तक पहुँचा है। तो ये रोड देख के आप समझ सकते होंगे कि किस तरह का काम चल रहा है। कुछ ही दिन पहले यहाँ पर जब मैं आया था तो यहाँ पे पूरा कुछ नहीं था, उस तरह का बना हुआ नहीं था। और अब वेप्रो की तरफ जाएंगे, इन्फोसिस की तरफ जाएंगे तो आपको वहाँ पर कंस्ट्रक्शन तो इंटरनल ऑलमोस्ट कंप्लीट है। वो सारा ब्यूटिफिकेशन वर्क, लाइट सेटिंग, वो सब बहुत ही स्पीड में चल रहा है, जिसको देख के मैं कह सकता हूँ कि आने वाले 2 महीने में मार्च के एंड के बाद से ये स्टार्ट हो जाएगा। और ये रास्ता कुछ दिन से पहले तक इस तरह का नहीं था। मेरा मान लें अगर आप 4 महीने 6 महीने पहले आते तो ये रास्ता इस तरह का नहीं था। और देखिए कितना चौड़ा बना रहा है रास्ता। ये वन, ये आधा वे है और उस तरफ इतना ही उस तरफ है। ये यहाँ से एक सबवे देंगे या सर्विस रोड देंगे 3 लेन के बाद, ताकि जहाँ से आप ITC इन्फोटेक में आराम से इंटर कर सकें और यहाँ से आप सीधा इन्फोसिस तक भी जा सकते हैं। तो देखिए ये है ITC इन्फोटेक और ये कोलकाता का पहला बिग आईटी एमएनसी का। कलकत्ता में कुछ आईटी एमएनसी का हेड ऑफिस थी, जैसे आर एस सॉफ्टवेयर, लेकिन वो बंद हो गई और कुछ थी, लेकिन कोई बड़ी बिग एमएनसी की कोई हेड ऑफिस नहीं थी। ITC जो कि कोलकाता का ही ब्रांच है, इसका मेन हेड ऑफिस आपका पार्क स्ट्रीट में था, जो पूरी ITC का हेड ऑफिस था। लेकिन ITC इन्फोटेक का कलकत्ता में उतना एम्प्लॉयमेंट नहीं था। मैं कह सकता हूँ 4-5 या मैक्सिमम मैं कह सकता हूँ 10,000 ही एम्प्लॉय थे। पर ये कोलकाता का अपना खुद का, जी कोलकाता का ये खुद का ये आईटी का पूरा पूरी ये हेड होने वाला है। आईटी का ये मैं कह सकता हूँ ये पूरा इंटरनेशनल हब हेड होने वाला है ये ITC इन्फोटेक का ये बिल्डिंग। तो ना ही ये कोलकाता, ना ही ये इंडिया, बल्कि ये पूरा वर्ल्ड का ITC इन्फोटेक में जितने भी ऑफिसेस हैं, जितने भी आपकी बड़ी बड़ी डिसीजन है वो अब यहाँ से होगी। पहले बैंगलोर से हुआ करती थी, पर 6 महीने साल भर के बाद वो देखिए वो सारा शिफ्ट हो जाएगा अपनी कोलकाता में। तो ये कोलकाता के लिए वन ऑफ द बिग अचीवमेंट होगा। और ये एरिया जो है इसे हाथीशाला कहते हैं या एक्शन एरिया 2 ऑफ न्यूटन कहते हैं, ठीक है। तो उस जगह देखिए वो आपका इन्फोसिस है, यहाँ पे आपका बीच वेप्रो होगा और ये आपका होगा ITC इन्फोटेक का ग्लोबल हेड। और देख सकते हैं कितने लोग परिश्रम कर रहे हैं। इसका इंटरनल और ब्यूटिफिकेशन भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। यहाँ थोड़ा ट्रांसपोर्ट का प्रॉब्लम है, जिसके लिए ये सब रोड्स बनाए जा रही है। पहले जो था उस साइड जो सापूजी पड़ती है वहाँ तक ही ज़्यादातर बस आया करती थी। इस जगह का कम्युनिकेशन उतना अच्छा नहीं था, जिसके कारण से ये रुके हुए हैं। नहीं तो इसकी इंटरनल ब्यूटिफिकेशंस अब जो भी कह सकते हैं 90% या 99% कंप्लीट है। और ये भी आपके मार्च में, मैं कह सकता हूँ कि मार्च में ये भी अपना ओपनिंग कर देगा। यहाँ लोग को देख के समझ में आ रहा है कि हाँ भाई किस तरह से काम हो रहा है। अभी ये सर्विस रोड का लेआउट बन रहा है, अब देख सकते हैं लेआउट में भी इन लोगों ने ग्राउंड में जो ठोस देते हैं वो कर लिया। अब जस्ट पिचिंग होने के बाद ये रोड आपका इस तरह का बन जाएगा और बीच में ये आपका डिवाइडर देंगे, जैसा न्यू टाउन के आप सारे रोड में आप देखते ही होंगे कि इस तरह का डिवाइडर देंगे। और उसके बाद ग्रैंड ओपनिंग, मैं कह सकता हूँ कि अप्रैल के महीने में आपको बहुत ही ब्यूटीफुल दो ऑफिस जो कि बन के एकदम ऑलमोस्ट तैयार है, वन दिस ब्यूटीफुल स्टेट ऑफ द आर्ट बिल्डिंग जो काफ़ी खूबसूरत है ये, और सेकेंड ये इन्फोसिस। तो ये दोनों एक तरह से कलकत्ता का जो कि एक तरह का कह सकते हैं इमेज था, ये इमेज मेकओवर करने में काफ़ी मदद करेंगे। कोलकाता मैं क्या कहूँ, आई लव दिस सिटी, आई हैव बीन बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन कोलकाता। हमें एखने पढ़ाशुना करी, एखने सब किस पे अभी एखने क्या एखने पे कर, ठीक है। আমার মিন এটা একটা গৌরবের বিষয়, বিকজ উই হ্যাভ হার্ড অ্যালট ডিউ টু দিস থিং, মিন কলকাতাতে কোনো এমএনসিজ হেড অফিস নেই, বাবা দেখে নাও দ্য পিপল হু সেজ লাইক দ্যাট, সি দিস উইল বি দ্য গ্লোবাল হেড অফিস অফ ITC ইনফোটেক, অ্যান্ড ITC ইনফোটেক ইজ
8th or 10th rank, right? So the people who says कि नहीं कोलकाता में कुछ नहीं है भैया, ये आपका धरना को चेंज करेगा. और माइंड इट, पिछले 3-4 साल में द ग्रोथ ऑफ द कोलकाता इज मैचिंग द ग्रोथ ऑफ द मुंबई. तो अगर कोई अगर सपनों की शहर मुंबई को अगर सपनों का शहर कहता है तो माइंड कोलकाता भी. हाँ, ये सब चीज़ आपके 10 साल पहले होनी चाहिए थी, पर बीता हुआ बात को लेकर क्यों रोए? जो अभी प्रेजेंट है उसमें जीने से इंसानों का ज़्यादा ये है, क्योंकि पास्ट में क्या रखा है, पास्ट से हम लोग को सीखना चाहिए. एंड वी शुड लर्न, जो कि न्यू जनरेशन है कोलकाता के, उन्होंने लर्न किया है. आप अभी अगर नया जनरेशन देखेंगे सॉफ्टवेयर इंजीनियर डेवलपर लोग का, दे आर फार बेटर. मीन मैं कह सकता हूँ, सीधा ठोके कह सकता हूँ कि वी कोलकाता पीपल्स हैव फार मोर नॉलेज, फार मोर डेडिकेशन देन द फ्यू अदर स्टेट पीपल. मैं किसी को बुरा नहीं करना चाह रहा, बट स्टिल कोलकाता के पीपल ने अपने पास से बहुत कुछ सीखा है. और एक चीज़ अच्छा किया है कि लास्ट नाइन ईयर्स में कलकत्ता ने एक भी स्ट्राइक नहीं देखा. अदर स्टेट में स्ट्राइक, झमेला, लड़ाई, बड़ाई, हर कुछ होता है, बट नाउ कोलकाता हैज इवॉल्व. मीन उन लोगों ने समझ लिया है कि नैनो को करके क्या खोया, या सालेम ग्रुप को हल्दिया में ना आ दे के क्या ना आने से क्या क्या नुकसान हुआ. बट स्टिल कोलकाता का ग्रोथ सही है, उतना ख़राब भी नहीं हो रहा है. MSME में कोलकाता इज़ द नंबर वन स्टेट इन ऑल ओवर इंडिया. और IT में भी ये आपका चौथे नंबर में अब आ गया है, जो कि एक समय कहा जाता था कि कोलकाता विल हैव नथिंग, बट दे आर ग्रोइंग. और ये सब चीज़ इस चीज़ का हम लोग प्रेरणा देती है, बीना पीपल वो हैव स्टडीड इन कोलकाता एंड वर्किंग इन कोलकाता फॉर पास्ट 10 ईयर्स, कि हाँ कोलकाता का फ्यूचर अच्छा है, अच्छा होगा. ठीक है, तो दैट्स इट फॉर टुडे. अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इसे शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें. थैंक यू.